का आपका फिर से स्वागत करती हूँ मेरे चैनल में। चैनल पर अगर कोई नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि मैं मेरे चैनल में होम्योपैथिक और आयुर्वेदिक दोनों भी मेडिसिन के बारे में जानकारी देने का प्रयास कर रही हूँ। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर भी करें ताकि और भी लोगों को होम्योपैथिक मेडिसिन और आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में पता चले। तो चलिए आज हम देखते हैं कि अगर आपको रैटलिंग कफ है, अगर आपको कफ की दिक्कत है, सर्दी की बार बार दिक्कत हो रही है, नाक से पानी आना, वाटरी नोज जिसे हम कहते हैं, बहुत से लोगों को म्यूकस की भी प्रॉब्लम होती है, बार बार छींके आना जिसको हम स्नीजिंग भी कहते हैं, ऐसी इन सभी सर्दी की बीमारियों के लिए, सर्दी में अगर हेडेक हो रहा है तो इन सभी बीमारियों के लिए होम्योपैथी की बायो कॉम्बिनेशन नंबर 14 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ये मेडिसिन आपको होम्योपैथिक शॉप या ऑनलाइन आप मंगा सकते हैं। इसकी पिक्चर मैंने स्क्रीन पर लगा दी है, इसका स्क्रीनशॉट निकाल के लीजिए। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ये सर्दी के लिए, खांसी के लिए। मेडिसिन का सेवन कैसे करना है देखते हैं। सुबह आपको 4 टैबलेट लेनी है, दोपहर में 4 टैबलेट और शाम में 4 टैबलेट। ऐसे आप दिन में 3 बार इस टैबलेट का सेवन करना है। बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है ये होम्योपैथिक की। होम्योपैथिक मेडिसिन लेते समय आपको कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन और कॉफी, इन 3 पदार्थों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी को कोई दिक्कत है, कुछ अगर आपको सवाल पूछने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में सवाल पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहे, मस्त रहे।